माशाल्लाह। अच्छा, हमें बताएं ये कितने साल चल चुका है लूटर? ये अभी चल चुका है 9 साल। अच्छा, हाँ, ये लूटर अच्छे वाला है या फिर नॉर्मल है? ये अच्छे वाला है, बहुत अच्छे वाला है ये। अच्छा, ये चेक करें, ये जो है ना रबड़ का था, ये इसके अंदर ना लोहे का है ये देखिए अच्छा, का। सही है। ये भी हैवी है, बहुत वेट है। अगर इधर रबड़ वाला होता तो फिर? वैसे होता तो कुछ नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माई एन अदर व्लॉग। तो आज हमारे घर का भाईजान लूटर ख़राब हो गया था, तो अभी हम आए हैं अड्डा पट्टी पर। ये पंजाब इलेक्ट्रिक्स का हम लेके आए हैं। तो भाईजान इनका ये एक राज ये है कि ये तसल्ली बख्श काम करते हैं। आइए इनसे पूछते हैं कि ये लूटर कितने साल चल चुका है और अभी इसका क्या ख़राबी थी और किस वजह से ये ख़राब हुआ है। आइए पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? ठीक, तबीयत सेहत? मज़े माशाल्लाह। अच्छा, हमें बताएं ये कितने साल चल चुका है लूटर? ये अभी चल चुका है 9 साल। अच्छा, हाँ, ये लूटर अच्छे वाला है या फिर नॉर्मल है? ये अच्छे वाला है, बहुत अच्छे वाला है ये। अच्छा, ये चेक करें, ये जो है ना रबड़ का था, ये इसके अंदर ना लोहे का है ये देखिए अच्छा, का। सही है। ये भी हैवी है, बहुत वेट है। अगर इधर रबड़ वाला होता तो फिर? वैसे होता तो कुछ नहीं, मगर ये अच्छे वाला है। अच्छा, कंपनी ने बहुत अच्छे से किया। सही है। और इसकी क्या वजह बनी? आप इसका क्या ख़राब हुआ है कि कस्टमर आपके पास आए हैं? बेयरिंग खराब हुए थे इसके, ये पड़े हुए हैं। हमने अच्छे वाला एंटीन। कौन से इसमें लगाए हैं आपने? एंटीन का ये लिखा हुआ है, एंटीन। अच्छा, वैसे तो हम बेयर में से भी डाल सकते थे, मोटर हैवी है तो हमने कहा काफ़ी सही है। अच्छा चलेंगे, सही है, आप लोगों को दिक्कत नहीं होगी। सही है। हाँ, ये तो है यार, हमें कुछ चीज़ वो चाहिए। अच्छा, आप मुझे ये बता दें, आप अपना राज बता दें। माशाल्लाह से आपके कस्टमर आपको ही कॉल करते हैं और किसी को नहीं करते। ये आप राज बता दें। हम ये तो हमको नहीं कॉल करेंगे तो। हाँ, ये तो है। नहीं नहीं, आपने इत्मीनान यार किया होगा ना। हमारे इस इलाके में इस तरह कोई और नहीं है अच्छा, काम करने वाला, तसल्ली वाला। सही है। आपकी शॉप का मैंने नाम भी दे दिया है, पंजाब इलेक्ट्रिक। चेक कर, 50 से ऊपर कॉल आती है डेली। ये तो आपकी रियलिटी है ना। हाँ। और छोटे भाई, आप कब से काम कर रहे हो? मुझे 2 महीने हो गए। अच्छा, ये आपके क्या लगते हैं? ये उस्ताद है। अच्छा, हाँ, सही है। आप भी ये काम सीख रहे हो? हाँ जी, यार देख रहे हैं, सफाई कर रहे हैं। हाँ, अच्छी बात है यार। हाँ, मोटर का कपड़ा पे। सही है। ये अभी आप, मुझे लग रहा है संजरपुर से होके आए हैं इतनी गर्मी में। टेम्परेचर बहुत हैवी है। तो यार ये पंजाब इलेक्ट्रिक का काम है, बहुत ही अच्छा काम करते हैं। ये चेक करें, माशाल्लाह इनके पास रश लगी हुई है। ये पंखों की इनके पास माशाल्लाह बारिश है। अल्लाह इनके रिस्क में और भी इजाफा करे। और मैं सबको ये रेकमेंड करूँगा कि अच्छे से काम किया करें ताकि आपके यहाँ भी इसी तरह रश लगी हो। उम्मीद है मेरा ये आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा।